ये आवाज़ है इस बड़े दानव की जिसे बिग बॉय कहा जाता है। ये बड़ा मॉन्स्टर 1940 को बनाया गया। बिग बॉय को अमेरिका के पहाड़ी इलाकों के लिए बनाया गया था। लोग इसको देखकर आज भी हैरान हो जाते हैं क्योंकि ऐसी ताकत कम ही नजर आती है। इसकी ताकत का अंदाजा इस बात से लगा सकते हैं कि इसका एक पहिया एक इंसान के बराबर है। ये ट्रेन इतनी ताकतवर है कि अमेरिका के मुश्किल तरीन पहाड़ी इलाकों में भी कई टन वजन आराम से खींच सकती है। इस ट्रेन को चलाने के लिए ना तेल और ना डीजल का इस्तेमाल होता था। ये ट्रेन आग के जरिए चलती थी।